वालेकुम उस्मान भाई। वालेकुम अस्सलाम। मोबाइल नंबर बोलो उस्मान भाई। सब मेरा मोबाइल नंबर 9741619804। अच्छा, अब ये कौन से बकरे जरा? सब ये अमीनगढ़ के बकरे हैं। इनका लाइव वेट आपको तुमने एक 55 केजी लाइव वेट तुला हुआ। ओके, तोल को 55 केजी लाइव वेट है। ओके। इसका आस्किंग प्राइस आपको 42,000 इसका आस्किंग प्राइस है सब। 42,000 पूछ रही। सब ये इसकी डिटेल्स भी ऑलमोस्ट सेम ही है। 55 किलो लाइव वेट है। ओके, आस्किंग प्राइस इसका आपको 42,000 है। 42,000 है। 42,000 स्लाइटली नेगोशिएबल। ओके, ये कौन सा गाँव उस्मान भाई? सब ये होसल्डी बोल को अखीरामपुर के पास है जी। टुमकुर से 35 किलोमीटर से जी। बैंगलोर से 100 किलोमीटर हमारे फार्म का नाम बोलो। रजा फार्म हमारे फार्म का नाम। गूगल मैप। हाँ सब गूगल मैप पर रजिस्टर्ड है। ओके, रजा फार्म बोल को सर्च करे तो इंशाल्लाह मिल जाता। RAZA रजा रजा फार्म्स। जी। ओके उस्मान, रजा फार्म्स। ठीक है। ठीक है सर।